الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن منهم لفريقا يلؤون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون من هو عند الله هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون صدق الله العلي العظيم یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 78 ہے. اس سے پہلے یہودی جماعتوں کی خیانتوں کا ذکر ہوا, ان کے اعمال کا ذکر ہوا اور خیانت کی برائی کا بھی ذکر ہوا. یہودیوں میں کچھ امانت دار ہیں, کچھ خیانت کرنے والے ہیں, دونوں گروہ کا ذکر ہوا. اور میں نے بتایا تھا کہ امانت داری کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان جیسی دولت بھی عطا فرماتا ہے. اور خیانت دو طرح کی ہوتی ہے. ایک خیانت تو یہ کہ بندہ کسی کے مال کو اپنا مال کہے, نام ہی بدل دے, یعنی کسی کی چیز ہو کہے کہ میری ہے, تو یہ بالکل یعنی مالک کی ملکیت کا انکار کر دینا اور اپنا کہنا, یہ بھی خیانت ہے. اور دوسرا یہ کہ اپنے مال کے ساتھ کسی کے مال کو ملا دینا کہ پہچان ہی نہ ہو, پہچان ختم ہو جائے, اسے بھی خیانت کہتے ہیں. یہودیوں کی ایک خیانت کا پہلے ذکر ہوا کہ وہ مال میں یوں خیانت کرتے ہیں کہ لوگ ان کے پاس مال امانت کے طور پر رکھے تو وہ اسے پھر انکار کر دیتے ہیں کہ تم نے تو مجھے دیا ہی نہیں رکھنے کے لیے, یہ تو میرا ہے. اب ایک ایسی خیانت کا ذکر ہو رہا ہے جو اس سے بھی زیادہ بری اور بدتر ہے, اور وہ یہ کہ اللہ کے کلام میں اپنی باتوں کو شامل کر لینا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب میں اپنی باتوں کو شامل کرنا. تو اللہ فرماتا ہے وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا, بے شک ان لوگوں میں سے, یہ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ یہود اور نصارہ دونوں کے تعلق سے یہ آیات نازل ہوئی, کہ ان میں سے ایک جماعت ایسی بھی ہے کہ يَلْعُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ, کہ جو اپنی زبانوں کو کتاب میں موڑ دیتے ہیں, لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ, تاکہ تمہیں لگے کہ وہ بھی کتاب ہی میں سے ہیں. یعنی حضرت عبداللہ بن عباس اس کا شان نزول بیان فرماتے ہیں کہ یہ آیت مبارکہ یہود و نصارہ کے حق میں نازل ہوئی, انہوں نے توریت اور انجیل کو بدل دیا, اپنی طرف سے کچھ باتیں ملا دی اور جیسا یعنی چاہا, جیسے احکامات چاہیں, جیسے اوصاف چاہیں, وہ آیتوں میں اپنی باتوں کو بھی شامل کر لیا. ان یہودیوں میں کعب ابن اشرف اور مالک ابن صویف, حیی ابن اختب, ابو یاسر, شعبہ ابن عمر شاعر, اس طرح کے لوگ تھے کہ جنہوں نے کتابوں میں ہیر فیر کی اور اپنی باتوں کو اللہ کے کلام میں شامل کیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے دو جماعتوں کا ذکر کیا, ایک امانت دار یہود و نصارہ میں, ایک امانت دار, ایک خیانت کرنے والی مال میں. اب یہ تیسری جماعت کا ذکر کہ ایک جماعت ایسی بھی جو اللہ کی کتاب میں اپنی باتوں کو مخلوط کرتی ہے, خلط ملط کر دیتی ہے, اور وہ اپنی زبانوں کو ایسے موڑتے ہیں, ایسا لگتا ہے جیسے یہ بھی اللہ ہی کا کلام ہے, جبکہ وہ اللہ کا کلام نہیں, وہ ان کی اپنی باتیں ہوتی ہے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے, یہ اللہ کی جانب سے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ تمہیں دھوکہ دینے کے, اور تمہیں یعنی تم بھی اے مسلمانوں, تم بھی یہ سمجھو گے کہ ہاں واقعی یہ اللہ کی کتاب ہے, اور یہ دھوکہ اس لیے دینا چاہتے ہیں, یہ خیانت اس لیے کر رہے ہیں تاکہ مسلمانوں کو لگے کہ توریت اور انجیل یہ بھی محفوظ کتابیں, دونوں آسمانی کتاب اور دونوں محفوظ ہیں, تو دونوں ہی پر عمل کیا جا سکتا ہے. مطلب یہ کہ قرآن پر بھی عمل کر لیں, کبھی توریت کا کوئی مسئلہ ہمیں پتہ چلا آسان لگا اس پر عمل کر لیا, کبھی انجیل پر عمل کر لیا, کبھی شراب پینے کی بات آئی تو یار انجیل میں تو ہے, چلو چلتا ہے, تو اس پر عمل کر لیا, کبھی کوئی مسئلہ آیا توریت کا تو دیکھا یار اس میں آسانی ہے تو اسی پر عمل کر لیا, اور کبھی قرآن پر آ گئے کہ بھائی قرآن تو ہماری کتاب ہے, چلو اس پر بھی عمل کر لیتے ہیں. تو اس طرح مسلمان یہ سمجھے کہ یہ بھی اللہ کا کلام ہے, اس وجہ سے وہ اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے. اللہ فرماتا ہے لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ, تاکہ تمہیں لگے, تم یہ سمجھو کہ وہ بھی اللہ کی کتاب ہے. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ, حالانکہ وہ اللہ کی کتاب نہیں ہے, وہ باتیں اللہ کی کتاب کی نہیں ہیں. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی جانب سے, یعنی کہ اپنی باتوں کو بھی وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی جانب سے ہیں, حالانکہ وہ اللہ کی جانب سے نہیں ہیں. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, وہ اللہ پر جھوٹ بولتے ہیں. وہم یعلمون,
हालांकि वो जानते हैं, यानी कि ये झूठ अल्लाह पर जो बोलते हैं वो जानबूझकर बोलते हैं और उन्हें पता है कि ये हमारी बातें हैं, उसके बावजूद जानबूझकर वो इस तरह की झूठी बातें करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की यानी कि आयतों में अपनी मनगढ़ंत बातें मिलाकर वो लोगों के सामने पेश करते हैं और इतने दिलेर हैं कि वो मखलूक को तो धोखा देते ही हैं लेकिन ये समझते हैं कि हम अल्लाह को भी धोखा दे देंगे, हालांकि अल्लाह का वो कलाम नहीं, फिर भी वो ये कहते हैं कि ये अल्लाह का कलाम है। तो इन्होंने बहुत सी तहरीफात की, ये किताबों में तहरीफ करना ये यहूद नसारा का बहुत यानी कि पुराना तरीक़ा है, पहले से वो यानी कि किताबों के अहकाम को बदलते आए, तहरीफ करते आए। अल्लाह तबारक व तआला ने चूँकि उन किताबों की हिफाजत इसलिए नहीं फरमाई कि चूँकि अभी एक और किताब कुरान आने वाली थी तो अल्लाह ने उसकी हिफाजत नहीं फरमाई, वो उनके हवाले कर दी कि तुम्हें जो करना हो जैसे करना हो, अमल करना हो तो करो, नहीं करना तो मत करो, बदलना हो तो बदलो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जब कुरान पाक को अल्लाह ने नाजिल फरमाया तो अब कुरान के बाद न कोई नबी आने वाला है हमें बताने के लिए कि कुरान में क्या बदला, और न कोई दूसरी किताब आने वाली है कि जिस पर आइंदा हम अमल कर सकें कि नहीं अब वो कुरान को भी छोड़ो वो भी बदल गया तो अब नई किताब आ गई, ऐसा भी नहीं। एक ही किताब रहनी है, एक ही आखिरी नबी की बात रहनी है, उन्हीं के अहकाम रहने। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान की हिफाजत का ज़िम्मा अपने ज़िम्मे करम पर लिया कि कुरान की हिफाजत मैं करूँगा। इन्ना नहनो नज़लना ज़िक्र व इन्ना लहुल हाफिज़ून, बेशक कुरान को हमने नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। हालांकि अगली किताबें भी अल्लाह ने नाजिल फरमाई लेकिन उन किताबों की हिफाजत का वादा नहीं फरमाया था, तो उलमा यहूद और नसारा ने उसे तब्दील कर दिया, उसे बदल दिया। और जो क्या तब्दीलियां हुई वो हमारी अगली तफसीर में गुजर चुका है कि उन्होंने कैसी कैसी तब्दीलियां की थी, कैसे कैसी आयतों को बदल दिया था। बहरहाल तो कुरान की हिफाजत का वादा अल्लाह ने लिया, तो अब सुबह क़यामत तक कुरान को तब्दील नहीं किया जा सकता, कुरान का एक ज़ेर ज़बर पेश भी इधर से उधर नहीं हो सकता, अल्लाह ने कुरान को ऐसे महफूज कर दिया। तो तौरात और इंजील में चूँकि तहरीफ हो चुकी है, उसमें मिलावट हो चुकी है, इस वजह से अब कुछ असल यानी कि कुरान कुछ असली आयतें भी हैं जो अल्लाह का कलाम है और कुछ लोगों की मिलाई हुई बातें भी हैं। यहूद आज यहूदी नसरानी जितने भी लोग हैं जो तौरात इंजील आज के ज़माने में पढ़ते हैं वो मिलावटी है। और फिर ये कि इंजील को आप देखें तो एक नुस्खा नहीं है, ये नहीं है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर जो नाजिल हुआ वो लोगों पास है, नहीं, हज़रत ईसा पर जो नाजिल हुआ वो 12 उनके शागिर्द थे, उन 12 शागिर्दों ने उसे महफूज किया और फिर लोगों में तालीम देते रहे। फिर एक वक्त आया कि जब बुख्त नसर ने हमला करके, यानी बुख्त नसर एक बादशाह था, पूरी रूए ज़मीन का बादशाह था, उसने पूरे ईसाइयों का खात्मा कर दिया, किताब को भी ख़त्म कर दिया, चला दिया, कोई नुस्खा बाकी नहीं रहा। फिर काफ़ी सालों तक बग़ैर इंजील के लोग रहे, फिर यानी कि कुछ लोग जमा हुए, उन्होंने कहा कि हमको जो बातें याद है कम से कम उतनी तो हमको जमा कर लेनी चाहिए, तो फिर उन्होंने लिखना शुरू किया। तो आज इंजील के बहुत से नुस्खे हैं, है ना, इंजील लौका, इंजील मत्ता, इंजील योहन्ना, ये मुख्तलिफ़ किस्म की यानी इंजीलें जो लोगों ने जमा की, तो जिसने जमा की उसी के नाम से, योहन्ना ने जमा की तो उसके नाम से, मत्ता ने जमा की तो उसके नाम से, लौका ने जमा की तो उसके नाम से इंजील है। तो ये ऐसी इंजीलें हैं जो लोगों ने अपनी याददाश्त से, जो ने लगा कि हाँ भाई ये बात, हाँ ऐसा भी था, ऐसा भी था, तो अपनी याददाश्त से लिखते गए वो बातें, वो बेआईनी ही अल्लाह का कलाम नहीं है। अपनी तरफ से इन्होंने वो सारी इंजीलें जमा की और इसी वजह से आप इंजील के अलग अलग नुस्खों को देखेंगे तो हर नुस्खे में अलग अलग लिखा हुआ है, इसमें कुछ और है तो उसमें कुछ और है। ये यानी कि जो आजकल ज़्यादा मशहूर हैं वो 4 नुस्खे हैं इंजील, 4 इंजीलें हैं जो बहुत मशहूर हैं, उनमें से एक इंजील मत्ता है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के 8 साल बाद सुरियानी ज़बान में लिखी गई थी, हज़रत ईसा के आसमान में उठाए ले जा यानी उठाए जाने के बाद 8 साल के बाद सुरियानी ज़बान में लिखी गई, और वो जो 12 हवारी थे उन्होंने मिलकर इसे लिखा था, वो इंजील मत्ता है। और दूसरी इंजील इंजील मरकस है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के 12 साल बाद रूमिया नाम का एक गांव है वहाँ अंग्रेज़ी ज़बान में उसे लिखा गया, है ना, अंग्रेज़ों की ज़बान में उसे लिखा गया। इसी तरह एक इंजील इंजील लौका है वो यूनानी ज़बान में इस्कंदरिया में यानी कि अलेक्जेंडर सिटी में उसे लिखा गया। और एक चौथी इंजील है इंजील योहन्ना, इस इंजील योहन्ना जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के एक दोस्त थे जिनका नाम योहन्ना, उन्होंने हज़रत ईसा के 30 साल के बाद, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के 30 साल के बाद उन्होंने मुल्क रोम
रोम का एक शहर है उफसूस, उसी उफसूस शहर में उन्होंने लिखी। अब अगर यानी इन चारों इंजीलों को मिलाया जाए तो फिर इनमें आपस में बहुत ज़्यादा इख्तलाफ है और समझ में आता है कि ये अल्लाह का कलाम नहीं हो सकता। इसलिए कि अगर अल्लाह का कलाम होता तो फिर ये इख्तलाफ नहीं होता। आज पूरी दुनिया में कहीं भी आप कुरान उठा लें, चाहे वो हिंदुस्तान का कुरान हो, पाकिस्तान का, ईरान का, इराक का, सऊदी अरब का, कहीं का भी हो, इंग्लैंड अमेरिका का भी कुरान उठाकर देख लो, चाहे वो अरबी कुरान हो चाहे इंग्लिश कुरान हो, जैसा भी हो, बहरहाल कुरान में कोई चेंजेस मौजूद नहीं है। कुरान वैसे का वैसा है। तो यहाँ यानी कि इंजीलों में जो इख्तलाफ है वो इस बात पर गवाही और इस बात पर दलील है कि इंजील जो है वो बदल चुकी है, उसमें तहरीफ हो चुकी है, वो सेम वो कलाम नहीं है जो अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल फरमाया था। अब यानी कि एक इंजील में यानी इसमें जो इख्तलाफ है वो ये कि एक इंजील है, मिसाल के तौर पर इंजील मत्ता है, तो उसमें ये लिखा गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तस्लीम के साथ दो चोर थे, उन्हें भी सूली दी गई, उनमें से एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दाहिनी तरफ और दूसरा बाईं तरफ था, और वो दोनों यहूदियों के साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते थे। यानी वो दोनों चोर भी ऐसे थे कि यहूदियों के साथ वो दोनों भी हज़रत ईसा का मजाक उड़ाते थे। तो उसमें यानी लिखा कि हज़रत ईसा के साथ उन दोनों चोरों को भी सूली पर चढ़ा दिया गया। जबकि इंजील लौका उसमें यह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक बंदा जो है वो मजाक उड़ाता था और दूसरा आपकी तारीफ करता था, दोनों को सूली चढ़ा दी गई। एक में कि दोनों मजाक उड़ाते थे, दोनों को सूली चढ़ाई गई। दूसरी इंजील लौका में यह है कि एक मजाक उड़ाता था, एक तारीफ़ करता था, दोनों को सूली चढ़ा दिया गया। इसी तरह से यानी कि उनके अहकामात में भी बहुत सी यानी कि बातें हैं, कुछ यानी उनके अकायद में भी इख्तलाफ पाया जाता है। कुछ कहते हैं कि हज़रत यानी अल्लाह तबारक व तआला एक खुदा अल्लाह है, एक हज़रत मरियम अल्लाह की बीवी माशाल्लाह और हज़रत ईसा इन दोनों के बेटे हैं, तो ये तीन ट्रिनिटी का यानी कि इनका अकीदा है कि तीन खुदा है, एक अल्लाह, एक उस अल्लाह की बीवी मरियम और तीसरा ईसा अल्लाह का बेटा माशाल्लाह। तो ये यानी कि बाज़ ईसाई ये मानते हैं, बाज़ ईसाई ऐसे भी हैं जो ये मानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला रूहुल कुद्स है ना, जो रूह है हज़रत जिब्रील अमीन वो, और तीसरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, तीसरे हज़रत ईसा, तो ये तीनों को खुदा मानते हैं। कुछ का अकीदा ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर लटका दिया गया और उन्होंने जो है हमारे लिए अपनी जान कुर्बान की, सूली पर चढ़ गए तो हमारे सारे गुनाह माफ़ करवा दिए, अब हम जो करें कुछ भी करें, नाचे गाएँ, शराब पिएँ, ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारें, हमारे सारे गुनाह माफ़ हो चुके हैं। हज़रत ईसा सूली पर चढ़े और उन्होंने हमारे सारे गुनाह बख्शवा दिए, माफ़ करवा दिए, तो इनका बास का ये अकीदा है। और कुछ ईसाई वो भी हैं जो ये कहते हैं कि नहीं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अभी वफात नहीं पाए, वो वापस आएंगे, यानी कि वापस आने वाले हैं। तो कुछ ये बहुत कम, ये वापस आने वाले जो यानी मानते हैं वो बहुत कम ईसाई हैं, बहुत थोड़े से हैं। ज़्यादातर ईसाइयों का मानना ये है कि वो सूली पर चढ़ा दिए गए और हमारे गुनाहों का उन्होंने कफ़ारा अदा कर दिया। तो इस तरह के यानी कि बहुत से इन्होंने इनके दरमियान इख्तलाफ है, इंजील में भी तौरात में भी। इससे पहले मैंने बताया था कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़िया मौजूद है, हज़रत इस्माइल की जगह उन्होंने हज़रत इसहाक़ का यानी कि तज़किरा किया कि हज़रत इसहाक़ की कुर्बानी दी गई जो अल्लाह ने कुर्बानी को कबूल फरमाया। तो बहरहाल इसमें इस तरह की तहरीफें हो गई, अल्लाह के रसूल के औसाफ़ को इन्होंने तब्दील कर दिया। तो किताबुल्लाह में इंसानी कलाम इस तरह मिलाना जिससे कोई फ़र्क बाकी ना रहे कि ये अल्लाह का कलाम है, ये इंसान का कलाम, दो कोई फ़र्क बाकी ना रहे, ये सख्त जुर्म है, है ना। आज हम अगर देखें जो कुरान के तर्जमे किए जाते हैं तो उस ट्रांसलेशन में जो यानी कि समझाने के लिए हम वर्ड्स बढ़ाते हैं तो उसको ब्रैकेट में लिखते हैं ताकि पता चले कि ये कुरान का इसमें कोई वर्ड नहीं है बल्कि ये अलग से हमने समझाने के लिए लिखा है, तो उसे ब्रैकेट कर दिया जाता है ताकि पता चले कुरान के अल्फाज का ये माना मौजूद नहीं है। कभी कभी ये होता है, या आप यानी कुरान का तर्जमा देखें, कुल, तो वहाँ होगा कह दो ए महबूब, तो ए महबूब जो है ना वो ब्रैकेट में होगा, इसलिए कि कुल वहाँ या महबूब या हबीब ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है, सिर्फ कुल, तुम कहो, तुम कहो, बस इतना है। लेकिन हम समझते हैं कि ये हुजूर से खिताब, ए महबूब आप कह दें, तो लेकिन ए महबूब को हमने ब्रैकेट किया, ट्रांसलेशन में भी ब्रैकेट किया कि ये कुरान के अल्फाज नहीं है, कुरान के अल्फाज तो सिर्फ इतने हैं तुम कह दो, हमने उसे बाहर रखा ये बताने के लिए कि तुम कह दो ये कुरान का ट्रांसलेशन है, ए महबूब ये हमने अपनी तरफ से रखा है और वो समझाने के लिए रखा है। तो कहने की बात ये कि हम यानी कि कुरान में
तहरीफ कभी हो ही नहीं सकती, इसलिए कि इसका ज़िम्मा, इसकी हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह तबारक तआला लिया। और जो बंदा कुरान में तहरीफ करे या कुरान के मानी में भी तहरीफ करे तो वो बड़ा यानी कि मुजरिम है, अल्लाह तबारक तआला की यहाँ उसके लिए बड़ा दर्दनाक अजाब तैयार किया गया है। हमारे कुरान का हाल ये है कि कुरान जिस यानी कि तरीके से लिखा गया है, यानी उसकी जो राइटिंग है, कुरान की आयतों की जो राइटिंग है, हम अरबी लिखते हैं तो हमारी राइटिंग अलग होती है, लेकिन कुरान की जो राइटिंग है वो सेम चलती है, सेम। वो उसे कहते हैं खत्ते नस्तालिक, है ना, एक यानी वो खत्ते उस्मानी हैं, उससे कहते हैं खत्ते उस्मानी। पूरी दुनिया में कुरान जो है खत्ते उस्मानी ही में लिखा जाता है, बस उसमें फ़र्क यह हुआ कि पहले ज़माने में यानी हुजूर के ज़माने में, सहाबा के ज़माने में, इस अरबी में नुक्ते भी नहीं होते थे, ज़बर ज़ेर पेश भी नहीं होता था, नुक्ते भी नहीं, ज़बर ज़ेर पेश भी नहीं, बिल्कुल सादा सिंपल ऐसी लाइन में लिखा हुआ होता था। लेकिन फिर बाद में हज़रत उमर के ज़माने में, हज़रत उमर के साथ यानी सामने, हज़रत उमर के सामने कुछ ऐसे वाक़यात पेश आए कि हज़रत उमर ने सोचा यार ये तो यानी जब तक हम हैं, यानी हम अरब वाले हैं, हम जो ज़बान जानते हैं, हमारी समझ में तो आता है कि कुरान क्या कह रहा है, हम तो बग़ैर नुक्तों के और बग़ैर ज़बर ज़ेर पेश के सही पढ़ लेते हैं। लेकिन अब मुसलमान बढ़ते जा रहे हैं, इस्लाम जो है वो रोम है, वो अरबी नहीं है, उनकी ज़बान लैंग्वेज फारसी है या कोई और यानी कि लैंग्वेज, तो आप वो अरबी को बगैर ज़बर ज़ेर के पे या ज़बर ज़ेर पेश के नहीं पढ़ सकते, बगैर नुक्तों के नहीं पढ़ सकते, वो शीन होगा तो वो तो सीन समझेंगे, जिससे कि नुक्ता तो है ही नहीं। बा है तो अब इनकी समझ में नहीं आएगा कि बा पढ़ूँ, नून पढ़ूँ, ता पढ़ूँ कि सा पढ़ूँ, इससे कि लाइन तो इतनी सी है, इतनी सी लाइन है, अब नून का नुक्ता लगाऊं, या का नुक्ता लगाऊं, ता का नुक्ता लगाऊं, सा का नुक्ता लगाऊं, समझ में नहीं आ रहा है ना, तो अजमियों की समझ में नहीं आएगा, हमें कुछ करना पड़ेगा। तो हज़रत उमर के सामने ऐसे वाक़यात पेश आए कि लोगों ने गलतियां की, और जब गलतियां की, एक यानी बहुत ख़तरनाक गलती ज़बर ज़ेर पेश की, ये हुई। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में यानी इरशाद फरमाया एक जगह कि जो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं और उसके रसूल की, है ना, वमन यासिल्लाह व रसूलहु, तो वहाँ जो है यानी कि रसूल ही, किसने यानी पढ़ दिया रसूल ही, है ना, वो आयत तो अभी मेरे जहन में नहीं आ रही है, लेकिन ये कि वो लफ्ज़ जो था ना, वो रसूल ही, वो असल में है रसूलहु, रसूलहु जो अल्लाह की और उसके रसूल की नाफरमानी करते हैं। लेकिन लफ्ज़ ये रसूल ही पढ़ने से हो गया कि ये लोग भी यानी कुफार भी और अल्लाह का रसूल भी, दोनों अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, माना ये हो गया। तो जब हज़रत उमर ने सुना रसूल ही पढ़ा तो आपने बोला यानी उसे रोका और फरमाया कि रसूल ही नहीं, रसूलहू है। उस बंदे ने कहा कि जब रसूल नाफरमान है तो हम उसे क्यों माने, ये यानी कि उसने बंदे ने कहा, तो हज़रत उमर ने उसे बुलाकर समझा ऐसा नहीं है, कुरान में रसूलहू है, रसूल ही नहीं है, माना यह है कि जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करता है उसके लिए अजाब है। तो जब ये यानी इस तरह के वाक़यात हुए तो हज़रत उमर ने कहा कि अब तो हमें कुछ करना पड़ेगा। तो अबू अस्वद दुअली नाम का एक शख्स था, बड़ा माहिर था यानी कलाम अरब में, तो उसे आपने ये काम सौंपा, सुपुर्द किया कि तुम अपना काम ये करना शुरू करो। तो उसके बाद इसमें ज़बर ज़ेर और यानी ज़बर ज़ेर पेश और नुक्ते वगैरह लगा दिए गए, वो हमारे लिए लगाए गए हैं, अगर आज भी नहीं होता तो हमारी समझ में तो नहीं आने वाला था। हम जैसे हम आलिम बने तो हमारी समझ में फिर भी थोड़ा बहुत, हम थोड़ा बहुत तो पढ़ लेते, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं तो गलती हो ही जाती, कहीं ना कहीं तो हो जाती, इसलिए कि हम माहिरीन वो अरबी लैंग्वेज के माहिर नहीं हैं, हमारी पैदाइशी लैंग्वेज वो नहीं है, मादरी ज़बान नहीं है, तो कहीं ना कहीं तो हम धोखा खा जाते, कहीं तो गलती कर जाते। तो इस वजह से हमारे लिए एहसान है, तो उमर हत अली वगैरह के दौर में ये हुआ और इन्होंने एहसान कर दिया कि ज़बर ज़ेर पेश भी लगा दिए और हमारे लिए नुक्ते भी लगा दिए, आज हमें सिर्फ देख कर पढ़ने की ज़रूरत है। तो इस वजह से अब अगर कोई बंदा, अच्छा मैं ये बता रहा था कि वो है खत उस्मानी, उसी ख़त में जिसमें कुरान लिखा जाता है, उसी ख़त में कुरान को लिखना लाजिम और ज़रूरी है, उसके अलावा राइटिंग में लिखना जायज़ नहीं है। अब अगर मैं चाहूँ कि जैसे उर्दू लिखा होता है वैसे उर्दू में मैं कुरान लिखूँ तो ये जायज़ नहीं है, है ना, उलमा ने मना फरमा कि ये जायज़ नहीं, नाजायज़ है, गुनाह होगा। हाँ, तो ये मना फरमा दिया गया, किसी और ज़बान में भी उसे ना लिखे बल्कि ख़त उस्मानी की पैरवी करना लाजिम और ज़रूरी है, ख़त उस्मानी ही में पूरी दुनिया में कुरान लिखा जाएगा। इसी तरह से कुरान की सूरतों के नाम, कुरान की आयतों की तादाद और उसमें यानी कि कहाँ बिस्मिल्लाह लिखा, कहाँ नहीं लिखा, वो सारी चीज़ें, बिस्मिल्लाह लिखने का तरीक़ा,
वो भी एक फिक्स तरीका है कि इस अंदाज में बिस्मिल्लाह लिखा जाता है, उससे अलग हम नहीं लिख सकते। तो कुरान को इतना ज़्यादा महफूज कर दिया गया, जहाँ आयत है तो वहाँ आयत है, कहाँ रुकना कहाँ नहीं रुकना है ना। और फिर उसके बावजूद भी बच्चे गलतियां करते थे, तो अब पहले तो यानी कि नहीं होता था, लेकिन अब कुरान में एहतियात भी आ गई है। यहाँ साइड में लिखा होता है एहतियात, वहाँ एरो का निशान लगा, वहाँ ऐसी लकीर बना दी होती कि इस लाइन पर तुमको एहतियात करनी है। एहतियात मतलब अटेंशन, बच के संभल के, है ना। अब वो कैसी आयतें होती है, वो आयतें ऐसी होती कि अगर ज़रा ज़बर ज़ेर का पे यानी इधर उधर हुआ तो माना ऐसा ख़राब होगा कि तुम काफिर हो जाओगे। मिसाल के तौर पर एक मिसाल दे रहा हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल, इन नमा यक, ये है ला, खबर का पेश कर दिया तो माना हो जाएगा अल्लाह डरता है। असल माना यह है कि इन्नमा यक्षल्लाह मिन इबादिहिल उलमाउ, अल्लाह से उसके बंदों में से उलमा डरते हैं, उलमा डरते हैं, डरने वाले उलमा हैं, लेकिन उलमाउ की जगह अल्लाह हु आया। अब चलो उलमाउ ही पढ़ा और अल्लाह हु पढ़ा, दोनों को पेश पढ़ दिया, तब भी क्या हो जाएगा कि उसके बंदों में से अल्लाह और उलमा डरते हैं। तो अल्लाह किसका बंदा, वो किसी का बंदा नहीं, वो खुद खुदा है, वो खुद रब है, पता ही चला ज़रा सा। तो अब यानी कि पहले ऐसा कुरान में नहीं आता था, लेकिन अब नए जो कुरान छपते हैं उसमें वहाँ लाइन खींच दी, अल्लाहू पर लाइन खींची और वहाँ साइड में लिख दिया एहतियात, मैं संभल कर पढ़ो, लाहू मत पढ़ देना, ला ही होना चाहिए। इसी तरह से सूरह फातिहा में देख लें, है ना, अनअमत अलैकुम, अनअमत अलैहिम, उसकी जगह किसी ने पढ़ दिया, है ना। एक ये दुआ थी, इस दिन सिरातुल मुस्तकीम, ए अल्लाह तू मुझे सीधी राह पर चला, कौन सी राह, सिरातुल लदीन अनअमत अलैहिम, उन लोगों की राह पर चला जिस पर तूने इनाम किया, अनअमत तूने इनाम किया। अब अगर किसी ने अनअमत किया मतलब ये होगा अल्लाह मुझे सीधी राह चला, उन लोगों की राह जिस पर मैंने इनाम किया, जिन पर मैंने इनाम किया, तो माना चेंज हो जाएगा। तो अब वहाँ एहतियात की ज़रूरत है। तो इस तरह की आयतें अब कुरान में हर जगह, यानी एहतियात का वो एक पॉइंट आप नए कुरान देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो लगा दिया गया। तो कहने की बात ये कि अब कुरान में जो है ना, कभी भी यहाँ तक कि कभी गलती से किसी प्रेस में, गलती से प्रेस में कभी गलत छप भी जाता है ना, तो वो आम हो जाता है कि यहाँ गलती हो गई है। क्यों? इसलिए कि सिर्फ लिखे हुए पर हमारा भरोसा नहीं है, यहाँ सीनों में अल्लाह ने महफूज कर दिया है, अल्लाह ने सीनों में महफूज कर दिया, उसके उलमा ऐसे मौजूद हैं कि पढ़कर वो नहीं नहीं तुमने ऐसा पढ़ा ऐसा नहीं, अरे लिखा ऐसा ही है, नहीं लिखा है फिर भी मत पढ़ो, ऐसा लिखा है फिर भी मत पढ़ो, क्यों नहीं, ये गलत हो रहा है, ये समझ में आ जाता है। तो अल्लाह ने उलमा भी ऐसे पैदा किए और हुफाज की इतनी तादाद है कि अगर दुनिया से प्रेस बंद कर दिए जाएं और छपना बंद हो जाए तब भी कुरान के सिवा कोई किताब बाकी नहीं रह सकती। कुरान एक ऐसी किताब जो हमेशा बाकी रहेगी, चाहे वो छपी छपे या ना छपे। स्पेन में जब अंदलुस जिसे कहते हैं, यानी अंदलुस था अब स्पेन कहते हैं, वहाँ मुसलमान, पहले मुसलमानों की हुकूमत थी, फिर उसे बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया गया, मुसलमानों का नामो निशान मिटा दिया गया। अब कुछ मुसलमान हैं थोड़े बहुत, लेकिन नमाज पर पाबंदी, मस्जिद पर पाबंदी, मदरसों पर पाबंदी, टोपी पर पाबंदी, दाढ़ी पर, हर चीज़ पर पाबंदी, कोई कुरान पढ़ नहीं सकता है। लेकिन कोई कुरान का नुस्खा उस शहर में मौजूद नहीं है, लेकिन कुछ घूमने फिरने वाले गए ना, तो वो गए और जाकर देखा तो एक बंदा यानी कि कुरान पढ़ रहा था, तिलावत कर रहा था, तो कहा यार तुम यहाँ स्पेन में कुरान की तिलावत, तो कहा कि हाँ, तो कैसे, यहाँ तो कुरान नाम की चीज़ ही नहीं है, तो कैसे, क्या हमने जब से यहाँ स्पेन यानी हलाको बर्बाद हुआ है हमने ये शुरू किया कि हम अपने हर बच्चे को कुरान का हाफिज़ बनाते हैं, अगर हमारे पास कुरान नहीं हो तो क्या हुआ, हम अपनी औलादों को हर एक को कुरान याद करवा दिया, हम ऐसे ही बगैर कुरान के कुरान की तिलावत करते हैं। तो कुरान है ना किताब में मौजूद नहीं है, लेकिन हर एक के सीने में मौजूद है। अब ये उनको ये एहसास क्यों हुआ कि हमको हर एक बच्चे को कुरान याद करवाना चाहिए, वरना हमारा कुरान ख़त्म हो जाएगा, स्पेन से ख़त्म होगा, ये कब एहसास हुआ, जब वहाँ कुरान पर पाबंदी आई, है ना। तो उनमें ये एक जज्बा पैदा हुआ कि नहीं हर बच्चा हाफिज़ कुरान होना चाहिए, कि उसे तिलावत करनी हो तो किताब की ज़रूरत ना पड़े, मुँह ज़बानी वो तिलावत कर ले। हमारे यहाँ कुरान मौजूद है ना, इसलिए हम सिर्फ रमज़ान में उठा कर पढ़ते हैं,
सिर्फ रमज़ान में हमको कुरान याद आता है कि यार अब तो रमज़ान आ गया, एक कुरान ख़त्म करना या दो या चार कुरान ख़त्म करने, हम सिर्फ ख़त्म करने पर ध्यान देते हैं। मत करो ख़त्म, आधा ही पढ़ो, लेकिन थोड़ा सा यानी तफसीर भी पढ़ लिया करो, बहुत लंबी चौड़ी तफसीर नहीं, तो कम से कम तर्जमा तो देख लो कि थोड़ा थोड़ा। आप पूरा कुरान का तर्जमा रमज़ान में ख़त्म ना करें, एक कुरान ख़त्म करें और एक दो पारे पाँच पारे का आप तर्जमा पढ़ लें, है ना। थोड़ा सा तो आप यानी कि कुरान से करीब होंगे कि कुरान में क्या क्या है, क्या चीज़ें हैं, कम से कम ये तो समझ में आएगा। बहुत से लोग हैं मौलाना मैंने कुरान का तर्जमा पढ़ा या सुना तो ये मुझे पता चला, तो वो तो पहले से वो 1400 साल से है, लेकिन तुम्हें तौफीक कभी नहीं हुई। तू कम से कम ये कोशिश ये कुरान अब चेंज नहीं हो सकता, इसमें कोई तहरीफ नहीं हो सकती, ये हम पर डिपेंड नहीं करता। ये कुरान है या दीन इस्लाम है वो हम पर डिपेंड नहीं है, हम कुरान पर और इस्लाम पर डिपेंड करते हैं। हम रहें ना रहें, कुरान और इस्लाम बाकी रहेगा। हम रहेंगे या नहीं रहेंगे, कुरान और इस्लाम बाकी रहेगा। उसकी सबसे बड़ी मिसाल जो ना वो तातारी है, तातारी कौम जिसे मंगोल कहते हैं, उन्होंने बिल्कुल मुसलमानों को तहस कर दिया। बगदाद में इतनी तबाही फैलाई कि दरियाए दजला कई दिन तक उसका पानी खून बहकर यानी कि खून वाला रंग लाल लाल बहता था, पानी नज़र ही नहीं आता था, लाल खून यानी बहता था उसमें, इतना खून बहाया। मुसलमानों के सरों के ऐसे मीनार मीनार बनाए। आज भी एक स्पेन में एक ऐसा यानी कि वो मौजूद है कि जहां मकान हमारी जिस्मों को लगाया गया उसमें एक बच्चा भी ऐसा लगा हुआ है, आज भी नज़र आ छोटे बच्चे की लाश है ये, है ना, और उससे मकान बनाया बाकायदा। तो कर दिया था और तातारियों ने बहुत कत्लेआम किया, लाखों मुसलमानों को कत्ल किया। तो उनमें से यानी कि समझो 1.5 लाख में से 8,000 मुसलमान बचे, बाकी सब कत्ल कर दिया बगदाद में, सिर्फ बगदाद में। वो 8,000 सिर्फ इसलिए बच गए कि इधर उधर छुप गए, किसी तरह बच गए, है ना। तो 8,000 बचे, बाकी 1.5 लाख मुसलमानों को बगदाद में, सिर्फ बगदाद में, पूरे और इलाकों में तो अलग बात है, तो कत्ल कर दिया गया। अब ये इतना कत्लेआम हो रहा था, मंगोल जो दुनिया में तबाही मचा रहे थे, मुसलमानों के सख्त दुश्मन थे, है ना, वो चंगेज़ खान और उसके बाद फिर वो तातार, है ना, तातार में चंगेज़ खान और उसके बाद भी कुछ थे, अभी नाम जहन में नहीं आ रहे, लेकिन ये कि ये इन लोगों ने बड़ी तबाही मचाई हुई थी। लेकिन फिर अल्लाह ने उसी कौम में, यानी इधर मुसलमान ख़त्म हो रहे थे, दुनिया ये सोच रही थी कि अब मुसलमानों का नाम निशान मिट जाएगा, ख़त्म हो जाएंगे, अब थोड़े से रह जाएंगे, अल्लाह ने तातारियों को इस्लाम अता फरमा दिया। उनमें एक बंदा था बरके खान, अल्लाह ने उसी को इस्लाम दिया, वो मुसलमानों की हिफाजत करने लगा, मुसलमानों के साथ उस्मानियों के साथ मिलकर उसने मंगोलों को शिकस्त दी है, मंगोलों को हराया और मंगोलों की ताकत को गिराने में बरके खान का बड़ा हाथ है। तो अल्लाह ने उसे इस्लाम बरकत से यानी उसने फिर इस्लाम की हिफाजत भी की है, मुसलमानों को भी यानी, और फिर ये मंगोल से मुग़ल आए हैं हिंदुस्तान में, यही मुग़ल है ना, पहले बिल्कुल वहशी और दरिंदे थे, बाद में महज़ब हो गए। वो महज़ब क्यों हुए, इस्लाम ने उनको महज़ब कर दिया है। जितने भी मुसलमान हुए तो फिर उनके अंदर जो है ना वो दरिंदगी जो थी, पहले वो कच्चा खून पीते थे, कच्चा गोश्त खा जाते थे, लेकिन इस्लाम कबूल किया, उसके बाद महज़ब हो गए कि नहीं हलाल ही खाना है, हलाल खाना है, ज़बा करके खाना है, अल्लाह के नाम पर जो ज़बा किया जाए वही खाना है, और खाने का ये तरीका है, इस अंदाज़ में खाना, ये हराम वो हलाल, वो सारी चीज़ें। तो कहने की बात ये कि इस्लाम और कुरान हम पर डिपेंड नहीं है, अगर ये हमारे पास नहीं रहे तो हम हलाक और बर्बाद हो जाएंगे। तो हमें इस्लाम और कुरान को थामने की ज़रूरत है, हमें थामने की ज़रूरत है कि हम इस्लाम पर अमल करें, हम कुरान को यानी कि सिर्फ रमज़ान में तिलावत न करें बल्कि कुरान को समझने की भी कोशिश करें और कुरान पर अमल करने की भी हम कोशिश करें। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक समझ अता फ़रमाए। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।